दोस्तों ये बंदा दीवार से इस सुई को निकालने की कोशिश करता है और यह जिसे ही सुई को दीवार से निकलता है तो एक पूरा घर किसी गुब्बारे की तरह पिचकने लगता है। फिर यह बंदा इस सुई को अपने दोस्त को देता है, परंतु इसका दोस्त इसे लेने से मना कर देता है। इस झगड़े में यह सुई एक आदमी को लग जाती और थोड़ी दूर जाते ही वह आदमी भी उस ही तरह पिचकने लगता है। फिर जैसे ही यह बंदा सुई को उठाता है तभी सामने से एक तेज रफ्तार बस भी इस सुई से टकराकर पिचक जाती है। तभी यह बंदा उस सुई से छुटकारा पाने के लिए उस सुई को एक बलून में बांधकर उसे उड़ा देता है, लेकिन वह सुई अचानक उस बलून से छूटकर सीधे जमीन में आकर लग जाती है। और फिर क्या होगा आप कमेंट में लिखकर बताइए और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।